वो देखो डॉक्टर साहिबा कैसे खांस रहा है। देखा डॉक्टर साहिबा, ऐसे खांसता रहता है दिन भर। इसकी खांसी का कोई इलाज बता दीजिए। अरे बहन, तू टेंशन मत ले, आज इसको ऐसा इंजेक्शन दूंगी 7 पुश्तों तक नहीं खांस पाएगा ये। तुम इसका पैर पकड़ो। जब तुमको पता है इतनी खतरनाक खांसी हो रही है तो इसको बांध के रखना चाहिए था ना। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। He's